पहाड़ों में हुई बर्फबारी का असर अब मैदानी इलाकों में भी दिख रहा है। रविवार को कोहरे ने हरियाणा के फरीदाबाद को चपेट में ले लिया। शाम 6 बजते बजते तापमान में गिरावट हुई और कोहरा बढ़ने लगा। राष्ट्रीय राजमार्ग पर शाम 7 बजे तक कोहरे की चादर हर तरफ दिखाई दी और दृश्यता भी काफी कम रही। समूचा उत्तर भारत शीतलहर और कोहरे की चपेट में है। राजस्थान, पंजाब, दिल्ली, हरियाणा, मध्य प्रदेश और झारखंड में जबरदस्त ठंड पड़ रही है। रांची में न्यूनतम तापमान 2 डिग्री सेल्सियस, राजस्थान में 1.4 रहा। पहाड़ी राज्यों में भी न्यूनतम और अधिकतम तापमान में गिरावट का दौर जारी है। जम्मू में एक सप्ताह से लगातार गिर रहे न्यूनतम तापमान के साथ ही अब अधिकतम तापमान भी सामान्य से नीचे आ गया। कारगिल में न्यूनतम तापमान -14.5 डिग्री सेल्सियस रहा।